पार्वती माँ सीता जी बन गई, प्रभु श्री राम के सन्मुख आई। पार्वती माँ सीता जी बन गई, श्री राम के सन्मुख आई। राम ने उनको माता कहे गई। ये देखिए भाव है, और ये भाव भगवान श्री राम माता पार्वती को सीता जी के रूप में जब आते देखा तो भोलेनाथ का स्मरण किया। इसीलिए तो दुनिया में रामेश्वर कहे जाते हैं, राम के ईश्वर। भगवान श्री राम के मन की आवाज प्रभु श्री राम मंद मंद मुस्काए और कहने लगे कि बाबा भोलेनाथ, तेरे मेरे बीच में, तेरे मेरे बीच में, तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन। पार्वती माँ सीता जी बन गई, प्रभु श्री राम के सन्मुख आई। पार्वती माँ सीता जी बन गई, प्रभु श्री राम के सन्मुख आई। राम ने उनको माता कहे गई, शिव शंकर की महिमा गाई। और कहा माता, शिव भक्ति में सब कुछ सूझा, शिव भक्ति में सब कुछ सूझा।
नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। और जरा हाथों को खोल करके बिल्कुल एक बार दोनों हाथ खड़े करके महादेव का स्मरण करते हुए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आपकी जटा से निकली है गंगा और गंगा ने सबको तार दिया, तार दिया। दुनिया को बोले ये जीवन कहते हैं राम नाम सत्य है और सत्य ही ईश्वर है और शिव ही सुंदर है। हम गंगा जी जाते हैं तो वो गंगा जी भी भगवान शिव की जटा से निकली है। जब तक कि ये अस्थियां ये मिट्टी अगर बाबा की गंगा की में प्रवाहित नहीं की जाती तो ऐसा बताते हैं कि आत्मा भटकती फिरती है। हे भोले, हर हर महादेव। आपकी जटा से, आपकी जटा से, आपकी जटा से निकली है गंगा और गंगा